सो गाइज आपकी कॉलोनी या केज में भी अच्छी ब्रीडिंग नहीं हो रही है तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ एक बहुत ज़बरदस्त ब्रीडिंग फार्मूला। मतलब अगर आप अपने बर्ड्स को ये खाने के लिए प्रोवाइड करेंगे तो आपके बर्ड बहुत अच्छी ब्रीड करेंगे दोस्तों। ये है दोस्तों कटल फिश बोन। जी हाँ दोस्तों, ये है कटल फिश बोन और आप इसके नाम से ही समझ सकते हैं कि ये एक मछली की हड्डी है जो कि समुद्र के किनारे पर मिलती है। और जब मछली ये कुछ इस तरह की होती है कटल फिश, और जब ये मर जाती है दोस्तों तो इसकी हड्डी कुछ निकल के इस तरह की हो जाती है। और हमारे बर्ड्स को अगर हम इसे प्रोवाइड करते हैं तो हमारे बर्ड्स इसको बहुत शौक से खाते हैं दोस्तों। ये मछली की हड्डी ही होती है, पर ये अपने आप जब मछली मर जाती है और समुद्र तल